एक छोटा प्यारा पक्षी पेड़ पर अकेला बैठा था। तेज बारिश शुरू हो गई। पक्षी उदास होकर बोला, मेरा घर टूट गया। ठंडी हवा चली। छोटा पक्षी अपने टूटे घोंसले को देखता रहा। उसकी आंखों में आंसू आ गए। तभी उसकी मम्मी पक्षी वापस आई। वो उसे अपने पंखों में छुपाकर बोली, डरो मत, हम नया घर बनाएंगे। ऐसे प्यारी बच्चों की कहानी देखने के लिए चाचू कार्टून चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। नई कहानी देखो हर दिन सिर्फ आपके लिए चाचू कार्टून।